हेलो दोस्तों, एक लेक्चर में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास जेब्रोनिक टावर आया रिपेयर होने के लिए। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या दिक्कत है और किस वजह से हमारे पास ये आया है। तो दोस्तों हमारे पास ये पहले भी आया था क्योंकि इसका ट्रांसफार्मर फूक चुका था, तो एस के भाई ने वो बदल दिया था। तो दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर सबसे पहले इसे चालू करके। तो यहाँ पर मैंने इसे चालू किया और अभी मैं इसका ब्लूटूथ मोड ओपन करता हूँ। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर हमारा ब्लूटूथ पर कभी आ जाता है और कभी हमारा चला जाता है। ठीक है, ये तो दोस्तों इसके माइक्रो स्विच की दिक्कत है क्योंकि बार बार ये स्टैंड बाई से वहाँ पर चला जा रहा है। थोड़ी देर इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि ये बार बार हो जा रहा है हमारे पास। ठीक है, तो अभी मैं वैसे इसका ऑन करता हूँ ब्लूटूथ और फिर आपको यहाँ पर फाइनली चेक कराऊंगा इसमें प्रॉब्लम क्या है हमारी। तो यहाँ पर हमने ब्लूटूथ पे इसे चालू कर लिया पूरे होम थिएटर को। ठीक है, तो अब मैं आपको दिखाऊंगा इसमें अभी कनेक्ट करके कि हमारी प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना तभी अच्छे समझ में आने वाली है। तो मैं यहाँ पर आपको अभी सामने से चला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसकी अभी वॉल्यूम खोलता हूँ और फिर इसे कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे कनेक्ट करता हूँ दोस्तों आपके सामने। तो यहाँ पर हमारा कनेक्ट हो चुका है। अभी मैं वॉल्यूम देख सकते हो दोस्तों, ये प्रॉब्लम है इसमें। ठीक है, यहाँ पर हमारा सीरीज बोर्ड भी हमारा ग्लो हो रहा है। ठीक है, यानी कि जल रहा है, तो इसमें शॉर्टिंग है कहीं ना कहीं। तो दोस्तों वो देखते हैं हमारे कहाँ पे शॉर्टिंग हो सकती है। ठीक है, मैंने ये बंद किया सेट को और मैं अब इसे आपको खोल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसे जल्दी से खोल लेते हैं और फिर आपको मैं फाइनली से दिखाऊंगा कि हमारी क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है इसके वजह से और कहाँ पे हमारी ये प्रॉब्लम आ सकती है इस सेट में। तो सबसे पहले हमें इसके कंडीशन देखनी होगी कि हमारे इसमें दोस्तों आईसी तो रहती नहीं, क्योंकि आईसी में भी दोस्तों ये वाली दिक्कत बन जाती है। अगर हमारा 20-30 वाला बोर्ड है तो ये दोस्तों ये 44 उसका है हमारा, ये जो ट्रांजिस्टर वाला बोर्ड रहता है वो है। तो इसमें देखेंगे दोस्तों सबसे पहले ट्रांजिस्टर चेक करेंगे। तो इसमें दोस्तों ये ट्रांजिस्टर वाला रहता है तो ट्रांजिस्टर ही हमें चेक करने होते हैं। ट्रांजिस्टर कौन कौन से रहते हैं दोस्तों? इसमें एनपीएन रहता है और एक पीएनपी रहता है। तो दोस्तों अब सबसे पहले हमें इसमें क्या करना है चेक ट्रांजिस्टर। अगर हमारा 20-30 वाला आता है या 20-50 वाला आता है हमारे पास रिपेयर होने के लिए होम थिएटर, तो सबसे पहले तो हम वो नहीं चेक करते। पर आया है हमारे पास दोस्तों ट्रांजिस्टर वाला, तो सबसे पहले अब हम करेंगे ट्रांजिस्टर को चेक। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो मैंने इसे कैमरा को सेट किया थोड़ा और आपके दिखाने के लिए पास ले आता हूँ। तो यहाँ पर हमारे दोस्त इसमें प्रिंट भी फट रहे हैं, पर हमें सबसे पहले यहाँ पे ट्रांजिस्टर चेक करने हैं। प्रिंट की कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, वो सब ट्रैक हमारे मिल रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको ट्रांजिस्टर चेक करा देता हूँ अभी। तो सबसे पहले हमें एक बार मैंने आपको बताया था कि हमारे ट्रांजिस्टर चेक करने का तरीका। तो यहाँ पर हमने इसे रख लिया दोस्तों, इसका से जो हमारा कंटिन्यूटी मोड है हमने उस पर इसे लगा लिया। तो दोस्तों अब हमारा एक एनपीएन है इसमें और एक हमारा पीएनपी है। वो कैसे चेक करना है अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर 4 ट्रांजिस्टर है इसमें। तो यहाँ पर हमने इसे कंटिन्यूटी मोड पर लगा रखा है, यानी कि बजर मोड पर। तो सबसे पहले हम इसे एन को चेक करेंगे, एनपीएन तो नहीं है। तो यहाँ पर हमारा मल्टीमीटर ऑन है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर बीच वाली प्रोब हमने उस पर लगाई। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हमारा इसे प्रोब को रख के वो सही है हमारा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम इसे चेक करेंगे अब। तो बीच वाली प्रोब हमने एन वाली वहाँ पे लगाई, पी वाली। तो यहाँ पर हम दोनों पे इस पर रीडिंग आ रही है। तो दोस्तों ये सही है। तो यहाँ पर भी आ रही है हमारी, आप देख सकते हो ये भी पीएनपी है और यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर भी हमारी सही है। तो यानी कि चारों ट्रांजिस्टर दोस्तों सही है। तो अब दूसरे नंबर पर आ जाते हैं हमारे दोस्तों डायोड। तो यहाँ पर डायोड को चेक करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डायोड बिल्कुल सही है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा डायोड बिल्कुल सही है। अगर हमारा कन्फ्यूजन है दोस्तों तो आप एक तरफ से निकाल के उसे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारे डायोड बिल्कुल सही है, एक तरफ हमारी रीडिंग आनी चाहिए और एक तरफ हमारी नहीं आनी चाहिए। तो सबसे पहले तो दोस्तों 2 ही डायोड चेक करने होते हैं, वो हमारे बिल्कुल सही है। तो अब हमें करना क्या है अभी हम पास से आपको दिखाते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पे एक 2 कैपेसिटर लग रहे हैं हमारे, ये डायोड के बाद जो लगे रहते हैं हमारे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हमारे 2 हमारे कैपेसिटर लग रहे हैं। तो दोस्तों एक का प्लस माइनस एक जगह रहता है और वह माइनस और प्लस अलग अलग रहते हैं, जो कि हमारे डायोड पे जाए रहते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छी तरीके से, तो यहाँ पर हिल रहा है। अभी मैं फोकस करके दिखाता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों लैग हमारी जो है यहाँ पर हिल चुकी है। तो दोस्तों इस वजह से भी हमारी दिक्कत ये कर जाते हैं। तो दोस्तों प्रॉब्लम अब आपको पता चल गई होगी हमारी सबसे पहले क्या क्या चेक करना चाहिए इस प्रॉब्लम में। तो मैंने आपको बताया। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ट्रांजिस्टर चेक करनी चाहिए और यहाँ पर फिर आपको डायोड चेक करना चाहिए, और डायोड के बाद दोस्तों ये कैपेसिटर। तो कैपेसिटर आपको दिखाया मैंने दोस्तों, यहाँ पर हमारा हिल रहा था। तो यहाँ पर हम इसकी सोल्डरिंग कर देते हैं, और क्योंकि दोस्तों ये ज़्यादा दिन जैसे कि बजते बजते हो जाते हैं तो उसके वजह से ये प्रॉब्लम कर जाता है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि सबसे पहले आपको क्या क्या चेक करना चाहिए। अगर ऐसी प्रॉब्लम में ये ठीक है फिर भी, तो यही दोस्तों ये ख़राब होते हैं। ये चाहे आपके ये बिल्कुल दिखने में सही हो, पर आपके ये अंदर से डैमेज हो जाते हैं ज़्यादा दिन होने की वजह से। तो ये हमारे इसमें करंट बिल्कुल भी नहीं रहता, तो ये हमारे बदल देने सही है। तो दोस्तों यहाँ पर आप बदल भी सकते हो, यहाँ पर ऐसे आप इसे लगा भी सकते हो। तो मैंने यहाँ पे आपको सामने लगा दिया है, क्योंकि अभी देखते हैं दोस्तों चलता है नहीं। इसके बाद भी अगर ये प्रॉब्लम हो जाती है इससे ठीक तो ठीक है, नहीं वरना इसके आगे देखेंगे कि क्या फॉल्ट हो सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने आपको दिखाया ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर के बाद डायोड, डायोड के बाद आपको कैपेसिटर। तो यहाँ पर हमारा दोस्तों कैपेसिटर में फॉल्ट था क्योंकि डाई सोल्डिंग हो रही थी। तो हमने सोल्डिंग अच्छी तरीके से कर दी है, और आसपास के कंपोनेंट की भी आप कर सकते हो अगर बिल्कुल हिल रहे हो तो यहाँ पर दोस्तों हमने इसे अभी ऐसे ही रख दिया ओपन, और अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसे चला के। तो यहाँ पर मैं अभी आपको सामने चला के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हमारे चल चुका है दोस्तों, आप देख सकते हो। तो अभी हम इसे लगाते हैं ब्लूटूथ मोड पर, अभी है नहीं है। तो यहाँ पर हमने इसे ब्लूटूथ मोड पर लगाना है। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, इसके अभी भी बटन ऐसी प्रॉब्लम कर रहे हैं। तो इसके जो माइक्रो स्विच है दोस्तों इसके बदल देंगे, और फिर हमारी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों हमारा उस पर ब्लूटूथ मोड पे लग चुका है, और अब हम इसे चला के देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर, तो बिल्कुल सही तरीके से यहाँ पर चल चुका है। अभी मैं आपके सामने वॉल्यूम भी दिखाऊँगा इसे करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरीके से चल चुका है, अब वो वाली प्रॉब्लम नहीं है। और ठीक है, यहाँ पर जैसे कि मैं बेस और ट्रेवल और दोनों ही जोन से हमारी ये है वॉल्यूम तेज़ कर रहा हूँ, तो दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरीके से वर्क कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर बेस और ट्रेवल है, और यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल सही तरीके से चल चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर बिल्कुल सही तरीके से दोस्तों चल चुका है। अब कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि दोस्तों अगर हमारी दिक्कत होती तो अब तक हो जाती। तो दोस्तों हमारे चलाते ही हमारे ये गूं करने लगता था। तो दोस्तों अब ये प्रॉब्लम नहीं है, बहुत देर हमने चला भी लिया है इसे। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसे बंद कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम हमारी सोल्व हो चुकी है। तो दोस्तों आपको फॉल्ट पता चल गया होगा। तो आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।